हेलो गाइस, वेलकम टू दाविंसी कट्स। और आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे हाउ टू क्रिएट अ टाइपराइटर इफेक्ट इन दाविंसी रिजॉल्व। पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया था हाउ टू कट एंड ट्रिम वीडियोस इन दाविंसी रिजॉल्व। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको दाविंसी रिजॉल्व ओपन करके नया प्रोजेक्ट बनाना है। उसके बाद आप मीडिया पूल से जाके कोई भी फाइल्स इंपोर्ट कर सकते हो जहाँ पे आपको टाइपराइटर इफेक्ट लगाना होगा। नहीं तो आप सॉलिड कलर भी यूज़ कर सकते हो, या आपको उसके लिए जाना होगा इफेक्ट्स में। वहाँ से आप जनरेटर्स पे जा सकते हो, वहाँ से सॉलिड कलर चूज़ कर लेना और इसको यहाँ से ड्रैग करके टाइम लाइन पर लेके आओ। इसको छोड़ने के बाद मैं इसका कलर चेंज कर रहा हूँ। मैं यहाँ पे वाइट सिलेक्ट कर देता हूँ। आपको जो भी अच्छा लगेगा वो आप यहाँ से चूज़ कर सकते हो, इसको स्लाइड करके ऐसे। तो मैंने यहाँ पे वाइट चूज़ कर लिया है। तो अब टाइपराइटर इफेक्ट लगाने के लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ से ऊपर जाना होगा इफेक्ट्स में, यहाँ से टाइटल्स पे जाके आप यहाँ से कस्टम टाइटल चूज़ कर सकते हो। इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करो यहाँ पे। फिर उसके बाद इस टाइटल में जो भी कुछ आप डालना चाहते हो वहाँ पे डाल सकते हो। मैं यहाँ पे टाइपराइटर डाल रहा हूँ। इसका कलर एडजस्ट कर लेना अपने हिसाब से। उसके बाद यहाँ पे आपको फॉन्ट्स मिलेंगे, जो भी आपको अच्छा लगेगा वो सिलेक्ट करो। इसकी साइज़ अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेना। फिर आपको क्या करना है, यहाँ से राइट ऑन पे जाना है और अपना प्ले हेड सबसे पहले रखो स्टार्टिंग में और इसको सबसे कम कर दो। और यहाँ पे एक की फ्रेम ऐड कर दो। उसके बाद यहाँ पे जाओ, प्ले हेड को जहाँ पे भी आप ख़त्म करना चाहते हो वहाँ पे लेके जाओ और उस पर दूसरा की फ्रेम ऐड करना होगा, जिसके लिए आपको सिर्फ इसको एंड में लगा के रखना है। तो अभी यहाँ पे की फ्रेम्स यहाँ पे लग चुके हैं। तो जब आप ये प्ले हेड प्ले करोगे, टाइमलाइन अपनी प्ले करोगे, तो आपको वो इफेक्ट दिखाई देगा, जो कि बहुत ही सिंपल होता है बनाने में। तो आप इसे बहुत सारी चीज़ों में यूज़ कर सकते हो। तो चलिए देखते हैं अभी। सो यू कैन सी दैट इफेक्ट इज़ वर्किंग प्रॉपरली। तो अभी हमारा ये टाइपराइटर इफेक्ट बन के तैयार हो गया है। तो इसको और इंगेजिंग बनाने के लिए आप लोग क्या कर सकते हो, आपको जाना होगा mixkit.com पे। वहाँ से आप टाइपिंग का एक साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। अभी मैं mixkit.com पे हूँ, वहाँ पे मैंने साउंड इफेक्ट में टाइपिंग सर्च किया है, जिसके बाद आपको ये बहुत सारे इफेक्ट्स दिखाई देंगे। इसको आप प्ले करके और वहाँ से एक अच्छा जो भी आपको लगेगा वो आप डाउनलोड करके दाविंसी रिजॉल्व में इंपोर्ट कर सकते हो, जो कि मैंने यहाँ पे पहले कर दिया है। उसके बाद इसको क्या करना है, यहाँ से उठा के यहाँ इसको ड्रैग करके यहाँ पे ड्रॉप कर देना और इसको एडजस्ट कर लेना। तो अभी आप इसको जब प्ले करोगे तो ये आपको बहुत अच्छा लगेगा साउंड इफेक्ट के साथ। तो इससे क्या होता है कि एंगेजमेंट बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो ऐसे वीडियोस देखने के लिए मेक श्योर दैट यू विल सब्सक्राइब द दाविंसी कट्स एंड प्रेस द बेल आइकॉन। मिलते हैं अगली वीडियो में।